हेलो दोस्तों, आज हम आपके लिए एक और काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो लेकर आए हैं समरसीबल के ऊपर कि कुछ टाइम लगातार यूज़ करने के बाद हमारे समरसीबल के स्टार्टर से हमिंग की आवाज़ आनी स्टार्ट हो जाती है। तो हम जानेंगे कि वो हमिंग की आवाज़ क्यों आती है और उस आवाज़ को हम कैसे दूर कर सकते हैं। तो उस वीडियो को देखने के लिए बने रहे हमारे NST इलेक्ट्रिकल चैनल्स के साथ। मैं नरेंद्र सिंह तंवर आपका स्वागत करता हूं। तो आइए देखते हैं। ये 1.5 HP की समरसेबल है जिसका स्टार्टर हमारे पास सामने रखा हुआ है और इस स्टार्टर के अंदर भी वही हमिंग की आवाज़ आने की प्रॉब्लम है। तो आइए हम चेक करते हैं। सबसे पहले हम सप्लाई ऑन करेंगे और देखिए वोल्ट मीटर के अंदर लाइट आ चुकी है। अब हम इस ग्रीन बटन के साथ समरसीबल की स्टार्टर को ऑन करेंगे तो आपको अच्छे से सुनाई दे रहा होगा कि हमारा ये समरसीबल का स्टार्टर बहुत ज़ोरों से आवाज़ कर रहा है। तो अब हमने इसको बंद कर दिया है। तो आइए देखते हैं कि जो स्टार्टर इतनी ज़ोरों से आवाज़ कर रहा है उसके पीछे क्या कारण है। तो सबसे पहले हम स्टार्टर के कवर को ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद हम देखेंगे कि इसके अंदर एक कॉन्टेक्टर लगा हुआ है जो कि 16 एम्पियर का है। तो अभी हम इसको ठीक करने के लिए इस कॉन्टेक्टर को खोलेंगे। आपको सामने दिखाई देगा कि इसके ऊपर 2 पेच लगे हुए हैं। एक तो ये लगा हुआ है और एक सामने की तरफ यहाँ पे लगा हुआ है। तो हम इन दोनों स्क्रू को खोलकर कॉन्टेक्टर को बाहर निकाल लेते हैं। तो अब हमने इसके दोनों स्क्रूओं को खोल लिया है और खोलने के बाद इस कॉन्टेक्टर को बाहर निकालेंगे। ध्यान रखें, अगर आप नए हैं तो इस कॉन्टेक्टर के जो वायर लगे हुए हैं उनको खोलें नहीं, इसको ऐसे ही घुमा लें। अब आप देखेंगे कि इसके बेस पे पीछे 4 स्क्रू लगे हुए हैं। तो अब हम चारों स्क्रूओं को स्क्रू ड्राइवर की सहायता से खोल लेंगे। तो अब आप देखेंगे हमने इसके चारों स्क्रूओं को खोल लिया है। उसके बाद हम इस प्लेट को हटाएंगे। देखो इस पर काफ़ी सारा जंग लगा हुआ है। उसके बाद देखेंगे इसके ऊपर जो कोर है और जो NVC है इसको हम हटाएंगे। और इस कोर के साथ एक पतली पत्ती भी लगा के रखी हुई है जिससे कि ये लूज़ ना हो। और आप देख सकते हैं कि इसके ऊपर कितना ज़्यादा जंग और कार्बन आया हुआ है। इसी के कारण से ये हमारा जो स्टार्टर है वो हमिंग की आवाज़ करता है। ये इसके 2 पार्ट होते हैं, एक तो ये है और दूसरा पार्ट इसके अंदर की तरफ लगा हुआ है। देखिए उसमें भी काफ़ी कार्बन है। दूसरा पार्ट इसका फिक्स है, उसको हम खोलेंगे नहीं। और इसमें 2 स्प्रिंग लगी होती है और ये जो वाइट वाला पोर्शन दिखाई दे रहा है ये इसकी NVC है। ये 9 वोल्ट कॉइल होती है। जब इसके अंदर सप्लाई आएगी तो ये प्लंजर को अपने तरफ खींचेगी और मोटर हमारी चल जाएगी। तो देखिए अब हम इसको कैसे साफ़ करते हैं। इसको साफ़ करने से हमारी मोटर आवाज़ करनी बंद कर देगी। उसके लिए हम एक रेगमार या एमरी पेपर लेंगे और ये जो हमारा कोर है इसके ऊपर इसको अच्छे से रगड़ के साफ़ करेंगे। और अभी आप देखेंगे कि इसके जो कार्बन है वो सारा साफ़ हो चुका है एकदम से, बिल्कुल अच्छे से। हम रेगमार एमरी पेपर की जगह पर टर्मिनल क्लीनर भी यूज़ कर सकते हैं। ये मार्केट में बहुत ही आसानी से मिल जाता है। इसका स्प्रे हम करेंगे, इसकी वजह से भी इसका कार्बन अच्छे से
साफ़ हो जाएगा। तो एक पार्ट इसका साफ़ हो चुका है, तो दूसरे पार्ट को भी हम साफ़ करते हैं। अब ये इसका दूसरा पार्ट, दूसरी कोर है जो फिक्स है, इसको भी हम रेगमार और एमरी पेपर की सहायता से अंदर से साफ़ करेंगे। काफ़ी लंबे समय तक यूज़ करने के कारण मॉइस्चर की वजह से इसके ऊपर काफ़ी कार्बन और जंग लग जाता है, जिसकी वजह से अच्छे से कांटेक्ट नहीं बन पाता है और हमारा स्टार्टर जो है हमिंग की आवाज़ करने लग जाता है। अभी आप देखेंगे कि जो नीचे वाली कोर है उसको भी हमने रेगमार की सहायता से बहुत अच्छे से साफ़ कर लिया है। अभी हम इसको दोबारा फिर से असेंबल करेंगे। ये जो साफ़ करने के बाद जो हमारी एनवीसी है उसको हम दोबारा से इसके ऊपर रख देंगे, और रखने के बाद जो इसका दूसरा कोर है जो हम साफ़ कर चुके हैं उसको इसके ऊपर फिर से फिट कर देंगे। और फिट करने के बाद जो उसकी बेस प्लेट थी पहले वाली, उसको दोबारा से लगाकर इसके जो ऊपर स्क्रू हैं उस स्क्रूओं को दोबारा से फिक्स कर देंगे। इसके बेस प्लेट के चारों जो स्क्रू हैं उनको अच्छे से टाइट कर देंगे। अब हम इसको टाइट कर चुके हैं। उसके बाद हम देखेंगे इसको पुश करके कि हमारा कॉन्टैक्ट अच्छे से पुश हो पा रहा है। उसके बाद जैसा पहले से लगा हुआ था, हम इसके बेस में जो स्क्रू लगे हुए हैं उनको टाइट कर देंगे और इसको पहले की तरह लगा देंगे। तो जिसका बेस वाला कॉन्टैक्टर का स्क्रू है उसको हम टाइट करके कि हम इसको फिक्स कर चुके हैं। अब हमारा जो कॉन्टैक्टर है वो अच्छे से साफ़ होकर दोबारा हम इसको लगा चुके हैं। इसको चालू करने के लिए हम इसके जो कवर है इसको दोबारा से बंद करेंगे। उसका जो स्क्रू है उसको लगा देंगे। हमारा स्टार्टर तैयार हो चुका है। अब हम इसकी सप्लाई को ऑन करेंगे। देखिए वोल्ट मीटर हमारा वोल्टेज शो कर रहा है कि स्टार्टर के अंदर वोल्टेज आ चुकी है। अब हम ग्रीन वाले बटन को दबाएंगे और देखेंगे कि हमारे द्वारा जो स्टार्टर ठीक किया गया है वो कितना सक्सेसफुल हुआ है। अब आप देखेंगे कि मोटर हमारी चल चुकी है और हमारे स्टार्टर से किसी भी प्रकार की कोई आवाज़ नहीं आ रही है। तो इसी आसान से तरीके से आप भी अपने घर पर ही अपने सबमर्सिबल स्टार्टर की आवाज़ को ख़त्म कर सकते हैं। अगर आपको हमारे द्वारा बनाई गई ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ कमेंट्स करके अवश्य बताएं, और इसी तरह की इंटरेस्टिंग वीडियो को देखने के लिए बने रहें हमारे NST इलेक्ट्रिकल चैनल्स के साथ, और वीडियो को लाइक करना, शेयर करना ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।